अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। आज मैं बनाने लगी हूँ फ्रूट कस्टर्ड। तो चले शुरू करते हैं। फ्लेम को मैंने ऑन करके पतीले को रख लिया है। अब मैं इसमें 1 लीटर दूध शामिल कर लूंगी। दूध को मैंने तकरीबन 2-3 मिनट पका लेना है। 1 लीटर दूध से मैंने हाफ कप दूध निकाल लिया था। इसमें मैंने तकरीबन 2 टेबलस्पून वनीला कस्टर्ड की डाल के इसको मिक्स कर लेना है। कस्टर्ड को आपने ठंडे दूध में मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलियां ना बने। दूध को पकते हुए तकरीबन 2-3 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें 5 टेबलस्पून चीनी ऐड कर लूंगी। अब मैं इसमें कस्टर्ड को शामिल कर लूंगी। साथ साथ आपने चमचा हिलाते रहना है ताकि इसमें लम्स ना बने। फ्लेम को स्लो रख के हमें इसको पका लेना है। अब मैं इसमें शामिल कर लूंगी तकरीबन 2-3 ड्रॉप्स वनीला एसेंस के। अब मैं इसमें क्रीम शामिल कर लूंगी ताकि हमारा कस्टर्ड ज़्यादा लजीज और मज़ेदार सा बने। क्रीम डालने से ये और ही मज़ेदार हो जाएगा। अब मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट किशमिश और बादाम शामिल कर लूंगी। कस्टर्ड हमारा तैयार हो चुका है। अब मैं इसको फ्लेम को बंद करके डोंगे में निकाल लूंगी। अब मैंने केक के कुछ पीसीस और इसमें फ्रूट को शामिल कर लूंगी। चीजों को मिक्स करके बाकी का कस्टर्ड मैं इसके ऊपर डाल लूंगी। हमारा मजेदार सा फ्रूट कस्टर्ड बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही मजेदार सा बना है, बहुत ही घना और क्रीमी और मजेदार सा बना है ये। आपने इसको जरूर बना के ट्राई करना है। इसकी थिकनेस बहुत ही अच्छी बनी है। मेरे बच्चों को फ्रूट कस्टर्ड बहुत पसंद है। ये मैंने उनके लिए स्पेशल तौर पे तैयार किया है। मज़ीद मेरी रेसिपीज के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें। मैं आपकी बहुत ही शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।